नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपके अनुरोध पर। दोस्तों, आपके अनुरोध पर आज मैं आपको बताऊंगा कि बुखार हो, सर्दी जुकाम, इसका घरेलू उपाय बताऊंगा। दोस्तों, बहुत सटीक इलाज है और 100% आपको लाभ हो जाएगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें। वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब करें। बाजू में एक बेल है, उसे भी दबाएं ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं तो मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूं, धन्यवाद करता हूं, आपका अभिनंदन करता हूं कि आप मेरे चैनल को ध्यान से सुन रहे हैं, देख रहे हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ट्विटर, किसी से भी कर सकते हैं और अपने चाहने वालों को लाभ पहुंचा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, एक बात कहना चाहूँगा, हर दवाई को मैं 2 से 3 बार रिपीट करूँगा ताकि आपके दिमाग में अच्छे से बैठ जाए। आप या तो चाहे तो कॉपी और पेंसिल लेकर लिख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। तुलसी का हमें 7 पत्ता चाहिए। जी हाँ, तुलसी का जो पत्ता होता है वो 7 चाहिए, 7। और 5 लौंग। जी हाँ दोस्तों, लौंग चाहिए, वो भी 5 नग। तो 5 नग लौंग लेकर 1 गिलास पानी में पकाएं। तुलसी के पत्र व लौंग को पानी में डालने से पहले हल्का दरदरा कूट ले। जी हाँ दोस्तों, उसको दरदरा कूट लेना है आपको। पहले लौंग को कूट लें दरदरा, और फिर उसके बाद जो है अपना तुलसी का पत्ता है उसको भी आप कूट लें। पानी पककर जब आधा रह जाए तब थोड़ा सा सेंधा नमक डाल लें। कहने का मतलब ये है कि आपने पानी लिया, मान लीजिए कि आपने जो है 500 ml पानी लिया। अब उसमें आपने 5 लौंग 7 पत्ता डाला, तो उसको जो है ना एकदम बिल्कुल जो 500 से सीधा 200 ले आइए या 250 ले आइए ml। तो इतना पकाना है। तो पकाने से पहले आपको उसमें क्या डालना है, 7 तुलसी के पत्ते, 5 लौंग, इनको जो है ना दरदरा पीसना है और उसको डालना है, फिर उबालना है। जब ये जो है हल्का गुनगुना रहे तब इसमें क्या डालना है, सेंधा नमक। सेंधा नमक डाल दीजिए गुनगुने पानी में और गुनगुना ही पी जाइए। यह तो गुनगुना पीना है आपको, ठंडा नहीं पीना, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। गुनगुना पी ले। ये काढ़ा पीकर कुछ समय के लिए आप जो है बिस्तरे को ओढ़ लीजिए ताकि आपको खूब पसीना आए और आपका बुखार उतर जाए। तो ये लेने के बाद आपको बिस्तरे को अच्छे से ओढ़ लेना। बिस्तरा हो, कंबल हो, जो आपके पास ऐसी चीज़ हो जिसमें जो है आपको पसीना मिल सके, तो अच्छे से घेर लें। इससे जो है बुखार उतर जाएगा, तो सर्दी और जुकाम खांसी भी ठीक हो जाएगी। इस काढ़े को आप कितने बार ले सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, इसको 2 बार से 3 बार तक दिन में ले सकते हैं। तो 3 टाइम लीजिए और तीनों टाइम यही प्रक्रिया कीजिए। छोटे बच्चों को सर्दी जुकाम कफ होने पर तुलसी व अदरक के रस के साथ 5 से 7 बूंद शहद मिलाकर चाटने को दें। तो जो छोटे बच्चे हैं, अगर उनको सर्दी जुकाम कफ हो जाए तो आपको तुलसी और अदरक का रस जो है 5 से 7 बूंद जो है ना शहद में मिला के दे, बच्चों को चटा दें, तो जो है उनकी सर्दी खांसी और जुकाम ठीक हो जाएगा। नवजात बच्चों को भी आप दे सकते हैं। नवजात बच्चों को बिल्कुल थोड़ी सी मात्रा में देना है, तो दे सकते हैं आप उनको। छोटे बच्चों को, नवजात से जो सर्दी जुकाम जिनको है उनके लिए बहुत बढ़िया है। तो छोटे बच्चों को आप बहुत कम मात्रा में दें। तो दोस्तों, ये था घरेलू उपाय, तो इसका इस्तेमाल करें, निश्चित लाभ होगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैंने आपको जो जानकारी दी है वो ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।